सत श्री अकाल, आदाब, नमस्कार। जेपीएम न्यूज चैनल में आपका स्वागत है। मैं दीप्ति तिवारी। श्रावस्ती से मंडल प्रभारी रविनंदन शुक्ला की खास खबर। बौद्ध परिपथ बना जलाशय। आपको बता दें कि बौद्ध परिपथ बना जलाशय जनपद श्रावस्ती का गिलौला मार्केट हल्की बारिश होने से भी जलभराव की स्थिति उत्पन्न हो जाती है, जिसका प्रमाण नेहरू स्मारक इंटर कॉलेज का मुख्य मार्ग, सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र का गिलौला ब्लॉक, गिलौला मुख्यालय का मुख्य मार्ग पर जलभराव की स्थिति बनी हुई है। जबकि गिलौला मुख्य मार्ग से ही जिले के वरिष्ठ अधिकारी का आवागमन जारी है, लेकिन किसी भी प्रशासनिक अधिकारियों की नजर इस समस्या पर नहीं पड़ रही है। भारी जलभराव होने के कारण विद्यालय के बच्चों को आने जाने में परेशानी हो रही है। कई दिनों से लगातार बारिश होने से स्थिति भयानक बनी हुई है। तरोताजा खबरों के लिए जेपीएम न्यूज चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं एक खबर के साथ। मैं दीप्ति तिवारी।